दोस्तों, क्या आपने सोचा है जब प्लेन भारी बारिश में उड़ती है तब उसके कंबस्शन इंजन में पानी क्यों नहीं जाता है? तो देखिए दोस्तों, इंजन के बाहर कोन के आकार के जैसा बनाया जाता है, जिससे बारिश के पानी को चारों तरफ घुमाने लगता है, जिससे बारिश का पानी इंजन के बाहर से निकल जाता है और कुछ पानी अंदर भी आता है तो वह वाटर वेपर में बदल जाता है, जो प्लेन के लिए फायदेमंद ही होता है, क्योंकि इससे प्लेन का स्पीड और तेज हो जाता है।